नमस्कार भाई लोग, कैसे हो आप सभी। तो यार आज एक बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है मेरी बाइक में। जो यार इंजन से किसी चीज़ का आवाज़ आ रहा है। शायद से हमको लगता है कि टाइमिंग चेन का टेंशनर है, उससे आवाज़ आ रहा है। बट शोरूम वाला भी ऑर्डर करके मंगा चुके हैं, तो वही हम लोग लगाने जाने वाले हैं। नहीं तो यार हेड से आवाज़ आता होगा तो हेड भी रिप्लेसमेंट हो सकता है। अभी तो ऐसा कुछ खास पता नहीं चल रहा है। आपको बाइक स्टार्ट करके सुनाता हूँ। तो अभी न्यूट्रल पे है बाइक। अभी जैसे थोड़ा सा कोल्ड स्टार्ट होने देते हैं तो अभी का इंजन का साउंड तो यार नॉर्मल है, ऐसा कुछ खास आवाज़ नहीं है। और इससे चेक करते हैं हम। तो जैसे कि बाइक कोल्ड स्टार्ट हो चुका है, आपको ओडोमीटर दिखाऊं तो यार मात्र 3759 किलोमीटर चला है। जो यार कुछ भी नहीं चला है, बाइक एकदम नॉर्मल सा चला है। जैसे देख सकते हो ओडो इतना ही चला है। और आपको इंजन का साउंड सुनाता हूँ जो आ रही है। तो यार देखो, इसको यार हम एग्जॉस्ट को ढक लेंगे तब अच्छा से आवाज़ सुन पाएंगे। तो यार देख सकते हो किसी चीज़ का आवाज़ आ रहा है। थोड़ा सा वही करो ड्रेव। छोड़ दो। तो यार किसी चीज़ का साउंड आ रहा है जो यार अभी तो हमको लग रहा है टेंशनर का है। तो अभी यार बाइक थोड़ा सा ठंडा है, इस कारण से थोड़ा अभी आवाज़ उतना ज़्यादा नहीं कर रहा। पर जैसे ही मार्केट लेके निकलता हूँ तो यार बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आता है। तो अभी चलते हैं हम लोग शोरूम, और शोरूम में देखते हैं कि इसमें क्या रिप्लेसमेंट होने वाला है। या टेंशनर चेंज होगा या हेड का। तो इसका तो तब इंजीनियर बुलाना होगा भाई, ऐसे होने वाला नहीं है। तो यार पहले चलते हैं शोरूम, उसके बाद आपको मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग सेटअप पे, और फिर आपको रोड पे बात करते हुए चलेंगे। तो यार चलो। तो यार हम लोग निकल चुके हैं, जाते हैं। पहले एक दोस्त है, दोस्त को रिसीव करते हैं, उसके बाद चलेंगे शोरूम। नहीं तो उससे पहले फ्यूल अप भी कराने जाना है, क्योंकि यार फ्यूल भी बहुत कम है। यार ये प्रॉब्लम लगभग मुझे 15 दिन से आ रहा था। जो यार बाइक बार बार मतलब आवाज़ यार दूसरे टाइप का, इरिटेटिंग टाइप का आवाज़ आ रहा था। जो यार पता नहीं किस कारण से आ रहा है, हेड या टेंशनर के कारण से। अभी तो मैं 2 रीज़न बताया गया है कि आपका हेड से भी आवाज़ आ सकता है और टेंशनर से भी। तो है टेंशनर से ही आवाज़ रहे यार, क्योंकि यार हेड खुलना यार गाड़ी का मतलब इंजन खुल जाना यार बहुत ही ख़राब है भाई। नया भाई देख सकते हो कितना 3760 किलोमीटर ही चला है बस, और कुछ नहीं चला है भाई। तो यार आज अम्बेडकर जयंती के है, तो आपको हार्दिक शुभकामनाएं। तो यार आज तो सब चीज़ का हॉलीडे है यार। हम भी सोचे कि यार शोरूम भी बंद ही होगा, पर कॉल किया तो यार बोला खुला है, इसलिए चलते हैं शोरूम। पहले दोस्त को रिसीव कर लेते हैं, फिर फ्यूल अप भी करा लेते हैं। यार टाइम भी बहुत ज़्यादा हो चुका है। तो यार यहाँ ट्रैफिक रहता है अच्छा खासा यार। जैसे कि टाइम देख सकते हो 10:30 बज चुका है। जो यार बहुत ज़्यादा हो गया है, कहीं बिजी ना हो जाए। कुमार जी होंगे तो यार काम कर देंगे, नहीं तो यार शायद हो पाएगा कि नहीं पता नहीं, क्योंकि वो सीनियर टेक्नीशियन वही हैं यहाँ। अब अगर आप देवघर से है तो विनायक सर्विस सेंटर भी वहाँ है, करा सकते हो बजाज का बाइक का आप। क्योंकि यार कुमार जी मेरा बाइक करता है तो हम थोड़ा सिक्योर रहते कि अच्छा से कर देंगे, इसमें कोई डर वाली बात नहीं है। तो यार चलते हैं अब डायरेक्ट शोरूम में, आपको मिलते हैं। क्योंकि यार इधर उतना बात करने का कुछ है नहीं, और लगभग 4000 4500 किलोमीटर होगा तब जाके सेकंड सर्विस होने वाली है। उससे पहले ही यार इंजन से आवाज़ आना यार पता नहीं भाई क्यों बजाज ऐसा क्यों करते हो यार। अभी भी भागती है भाई खतरनाक, पर यार उतना भगाना नहीं है, पहले इंजन को सही सलामत करा लेना है। तो यार चलो मिलते हैं आपको शोरूम में। यार जैसे कि देख सकते हो पार्ट मिल चुका है। जो इसका पार्ट नंबर है JF 511249, जो यार 218 रुपया प्राइस है, और मैन्युफैक्चरिंग 2022 का है। जो यार टेंशनर ये होता है, तो यही यार ख़राब हो गया है, शायद इसी से आवाज़ आ रहा है, तो यही लगने वाला है। तो यार अभी
कुमार जी दूसरे बाइक में लगे हुए हैं काम करने में, जो यार कर्नाटका से आया हुआ है बाइक है, तो यार उसको ज़रूरत था, तो यार हम सेकेंड हाफ में आते हैं। और अभी फ़िलहाल जाते हैं, थोड़ा सा भाई का RX में काम है, RX में काम करा लेते हैं। चलो अच्छा भैया आते हैं, आएंगे वही 2 बजे बोले हैं, मैं अभी काम कर रहा हूँ गड़िया में। आवे छिए कुमार जी, आबो है 2 बजे, ठीक है। तो यार चलो फिलहाल यार उस ज़्यादा ज़रूरत भाई उसको था, जो यार अभी बाहर निकलेंगे, तो अभी हमको यार, हम तो यहीं देवघर के रहने वाले हैं, थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। तो यार हम सेकेंड हाफ में आना है, अभी थोड़ा सा दूसरे बाइक में काम हो रहा था यार, हमारी गलती थी, जो यार हमें लगभग 8 ही बजे बुलाया था, हम आते हैं 10:30 बजे, तो कुमार जी दूसरे बाइक में काम करना स्टार्ट कर दिए थे। तो अभी जाते हैं भाई का RX बनवाते हैं, और क्या। तो यार अभी चलते हैं, डिस्पैच चेंज कराते हैं। तो यार देख सकते हो ये 248 पे 240 पड़ा है, DK 151085 पार्ट नंबर है। तो यार अभी डिस्पैच भी चेंज करा ही लेते हैं साथ साथ, यार बहुत ही ज़्यादा ख़त्म हो चुका है, लगभग यहाँ आ चुका है। तो अभी सतीश भैया चेंज करेंगे, सतीश भैया आइए चेंज कीजिए, देख सकते लीजिए स्माइल के साथ। इसका RX न बन रहा, उसका गम है इसको अभी फ़िलहाल के लिए। तो यार इंस्टॉल हो चुका है, ब्रेक मारते हैं, बस हो गया कंप्लीट की। तो अब सेकेंड हाफ में मिलते हैं आप लोग से, एक वहाँ जाके जब टेंशनर चेंज होगा सर्विस सेंटर पे। तो यार चलो यार हाफ टाइम पे हम लोग आ चुके हैं, कुमार जी अपना बाइक में काम करना स्टार्ट कर चुके हैं, यार देख सकते हो। हाँ नहीं वहाँ इतना भीड़ है, अंदर करके क्या फ़ायदा होता गाड़ियाँ। और बहुत जल्दी यहाँ से शोरूम शिफ्ट भी होने वाला है क्या, अब वहाँ भी अच्छा खासा लोकेशन है भाई, कोई दिक्कत है नहीं। यार इंजन हीट होने के कारण से इतना लेट हुआ क्या। अब बहुत कंजेस्टेड जगह पे भी है, खोलने में भी दिक्कत होता था। तो यार देख सकते हो 2 गो स्क्रू रहता ही है क्या। तो खुलने देते हैं इसको, उसके बाद आपको फिर बताते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, अभी चेक हो रहा है। यार जैसे कि देख सकते हो ये ओपन हो चुका है, बताइए आप ठीक है कि ख़राब। खराब ही है। ख़राब हो गया ना, कैसे पता चला। दब रहा है ना, तब तो आवाज़ तो आ ही रहा होगा। हाँ हाँ प्रेशर ले रहे थे तब आ रहा था, दीजिएगा थोड़ा सा। यार देख सकते हो साउंड आ रहा होगा तो आपको पता चल रहा होगा। देखिए बता रहे हैं भैया, तो मतलब ये दबना चाहिए। प्रेशर में दब जाता है। तो यार यही रिप्लेस होने वाला है। तो इसमें गैस किट लगेगा क्या, गैस किटवा सही है ना, लीकेज नहीं करेगा। अच्छा लीकेज नहीं करेगा फिर कोई दिक्कत नहीं। बोलिएगा चेंज कर देंगे, चेंज करने में थोड़ा झमेला। तो यार इसको लगने देते हैं, उसके बाद तो ये लगने जा रहा है, लगने देते हैं इसको। यार देख सकते हो उधर से दिखाता हूँ। तो थोड़ा बड़ा नॉइस आ रहा है, जनरेटर चल रहा है कि। तो कुमार जी हमारा कर देंगे क्या एकदम बढ़िया से, देख सकते हैं। और जैसे कि कंप्लीट हो चुका है, ये आपका चेन टेंशनर है, लाइट शायद थोड़ा कम आ रहा हो या नॉइस आ रहा होगा। ये इसमें ब्लैक कलर का एक रहता है, इसको निकालने के बाद डायरेक्ट एडजस्ट हो जाता है। आपको बाइक ऑन करके दिखाता हूँ। चाबी कहाँ है भाई, बाइक का चाबी तेरे पास है।
यहाँ पे है। ऑन करें अब? ऑन करके देखें। अच्छा, एगो नट लगना बाकी है, एक नट लगना बाकी है, नट लगने देते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। देख सकते हो। तो यार जैसे बाइक स्टार्ट हो चुका है, तो अभी थोड़ा सा वार्म अप होने देते हैं, उसके बाद इसको रैप करते हैं। इसके बाद देखते हैं एडजस्ट वेडजस्ट क्या कर रहे हैं। ये हुआ आवाज़। आप बोलिए कि ये आवाज़ है, पुराना आवाज़ आप चेक कीजिए। तो यार देख सकते हो, रैप करना अब झंझनाट का एग्ज़ाम आवाज़ नहीं है जो पहले आ रहा था आवाज़। तो अब कुमार जी कहाँ चल गए? कुमार जी भाग गए। यार जैसे कि देख सकते हो चेंज हो चुका है। इसका लगभग हमको प्राइस पड़ा 218 रुपया, जो इधर लिखा हुआ है यहाँ पे। और ये अंडर वारंटी पे हुआ है, क्योंकि मेरा बाइक अभी वारंटी में है, लगभग 5 साल का वारंटी मिलता है इसमें। तो ये हमारा संजय भैया किए हैं। कुमार जी से ज़्यादा फेमस है क्या? नहीं, अगर आप आते हैं तो ये एकदम आपका गाड़ी टंच करके देंगे, इसके लिए आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। क्योंकि अभी जैसे देख सकते हो मेरा गाड़ी एकदम टंच हो चुका है। यहाँ का सबसे सीनियर मतलब आप ही हैं ना टेक्नीशियन? यहाँ का सीनियर टेक्नीशियन यही है। तो यार आप लोग को वीडियो कैसा लगा यार जरूर से बताना। तो यार वीडियो अच्छा लगे तो और इन्फॉर्मेटिव लगे तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और शेयर कर देना और कमेंट करना ना भूलें। तो यार चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।